फादर उसे फोर्स करती है सुपेरियर की नंबर जाने के लिए वो लोग तो इस ऑप्शन पर ट्वेंटी फोर बिलियन लगा रहा है बाकी रही आदर्स कंपनी वो लोग तो इतनी ज़्यादा पैसा नहीं लगा सकता है तो अगर किसी भी हाल पर वो लोग ये जान जाए कि सुपेरियर इस ऑप्शन पर कितना पैसा लगा रहा है तो फिर ओरिना को जीतने पर कोई नहीं रोक सकता सीन की स्टार्टिंग में ही हमें एक बार दिखा जाती है जहाँ जा मेवी का बैठ कर ड्रिंक कर रही थी एंड अदर साइड उसे सीक्रेटली फॉलो कर रही थी आयरिन वो उसी बार की पार्किंग लॉट पर थी और किसी के साथ बात कर रही थी कि तुम्हें जितना काम दिया गया है तुम उस चीज़ को करो अगर तुम्हें कुछ भी इंफॉर्मेशन मिलती है तो मुझे बता देना अगले सीन में मेविका को देखा जाती है जो कुछ ज़्यादा ही ड्रंग हो चुकी थी आरिन उसे फॉलो करते हुए जल्दी से कार से बाहर जाती है बट जब वो उस बार पर पहुंचती है तब ऑलरेडी मेविका वहां से जा चुकी थी बट आरिन नोटिस करती है कि वहां पर उसके सेक्रेटरी यानी कि जिराना भी मौजूद थी जिराना की हालत भी अपने बॉस की तरह ही थी वो भी ड्रंग थी आयेन समझ जाती है यही राइट टाइम है वो धीरे धीरे जिराना के पास जाती है एंड काउंटर से वो उसके लिए एक और वोट का ऑर्डर कर देती है जिराना उसे लेने पर मना कर देती है बट आयरीन उसे फोर्स करती है वो बातों बातों में ही ये कह देती है कि मैं जानती हूँ तुम अपने बॉस को लाइक करते हो है ना और इसी बात पर जिराना उसकी और देखती हैट हाँ आरिन उसके वीक पॉइंट को टच करती है और उसे और भी ज़्यादा फर्स्टेड कर देती है वो बातों बातों में अपने ऑफिस की बात करने लगती है और ये भी मेंशन करती है कि बहुत जल्द जो ऑप्शन होने वाली है वहाँ पर शायद सुपीरियर ट्वेंटी बिलियन से ज़्यादा नहीं लगा सकती है तो जियाना ना करती है बस ट्वेंटी बिलियन आपको क्या लगता है बस आप ही रिच हो हमारी कंपनी भी बहुत अच्छी वो इस ऑकेशन पर ट्वेंटी फाइव बिलियन लगा रही है आयर इनकी हाथ बीट बैठ जाती है उसने सोचा नहीं था कि उसकी काम इतनी जल्दी हो जाएगी और इतनी आसान हो जाएगी उसे इतनी जल्दी सुपीरियर के नंबर मिल जाएगी ये तो अनएक्सपेक्टेड है ओ ट्वेंटी फाइव बिलियन बहुत ज़्यादा है और शायद सी दिन इस ऑप्शन को कौन जीतता है वो अपनी फाइल्स रेडी कर रही थी का कुछ ही टाइम बाद एक बहुत इम्पॉर्टेंट मीटिंग होने वाली है तभी जिहाना उसके पास भागते तो हुए आती है खुद खुद मेवी कहा मुझे आपके साथ कुछ बात करनी है मेवी कहा के बताने पर ना उसे कहती है कल रात जब वो बाहर से चली गई थी उसके बाद वहाँ पर ओडीना की है यानी कि आये आई थी कल उसकी हालत बहुत खराब थी वो ड्रंक थी और शायद उसने आयरीन को सुप्रेयर के नंबर बता दिया है अगले सीन में आयरीन को देखा जाती है जब ने मीटिंग कंप्लीट करके पार्किंग लॉट पर आती है तभी उसे माफी का होल्ड कर लेती है मैंने आपको कितनी बार कॉल किया है और आपने एक भी रिसीव नहीं किया कल रात आपने पी को यूज़ की आपको पता था ना कि वो ड्रंक है तो आपने इसीलिए लिए हमारी कंपनी की नंबर से आज की मैं सोच भी नहीं सकती कि आप इतनी डर्टी गेम भी खेल सकते हो तो आयरीन स्माइल करती है अच्छा तो तुम यहाँ मुझसे ये बात करने के लिए आए हो आई थॉट कि तुम मुझे मिस कर रहे थे इसीलिए मुझसे मिलने के लिए आए ये कहते हुए आयरिन उसके पास जाती है बट मेवी का उससे दूर जाती है डोंट टच मी मैंने आपके ऊपर ट्रस्ट की और आपने क्या किया आपको अगर हमारी कंपनी की नंबर ही चाहिए था तो मुझे पूछ लेता मैं आपको बता देती बस इस नंबर के लिए और को जिताने के लिए आपने मेरे साथ इतनी डरती गेम खेला बट फॉर यूर काइंड इन्फॉर्मेशन आप चाहे कुछ भी करो मैं भी हार नहीं मानूंगी ये ऑप्शन तो मैं ही जीतूंगी मेरी गाय कहते हुए वहाँ से चली जाती है आइरीन उसे रोकने की कोशिश करती है पर वो नहीं सुनती है उसने जिरानर से सुपीरियर ग्रुप के नंबर तो जाना था बट उसे अभी तक यूज़ नहीं किया है अगले सीन में वो मीटिंग हॉल दिखाई जाती है जहाँ पर सुपीरियर ग्रुप के साथ साथ ओरिना ग्रुप एंड ऑल्सो ग्रेट एंड को भी मौजूद था आयरिन और मेवी का की फादर एक दूसरे के साथ बात कर रहा था और पीछे और दोनों की डॉटर भी मौजूद थी आयरन सोच रही थी कि ये लास्ट चांस है वो माविका के साथ बात कर सकती है खास तब माफिका रेस्ट रूम की ओर जा रही थी तो आयरन भी उसे पीछे पीछे फॉलो करती है बट आयरन जब लिफ्ट से नीचे आती है तब माफिका ऑलरेडी गायब हो चुकी थी और सामने आता है उसकी निमी यानी कि मिस्टर रिचन ओह, तुम मुझे यहाँ फॉलो कर रहे थे मिस्टर रिचन कहता है मुझे तुम्हें फॉलो करने की कोई नींद नहीं है मैं तो बस ये देख रहा था कि ओरिना की हायर मिस आयरिन किसे फॉलो कर रही थी तब तो आयरिन कहती है ओके नाउ आई अंडरस्टैंड कि मेविका मेरे साथ ऐसे बिहेव क्यों कर रही है तुम्हारी वजह से मेविका मेरे ऊपर गुस्सा है तो मेविका के साथ जो भी गेम खेल रहे हो ना उसे बंद कर दो वो कोई स्टुपिड गर्ल नहीं है वो सुपीरियर की हायर है मिस मेविका वो जो भी स्टेप लेगी सोच समझ कर लेगी मिस्टर रेजन कहता है आयरिन तुम इतना गुस्सा क्यों कर रहे हो मैं तो बस यहाँ आया हूँ ताकि तुम तो मुझे कंग्रेचुलेट करो काज बहुत जल्दी ये ऑप्शन मैं जीतने वाला हूँ आय स्माइल करती है इम्पॉसिबल ना इतने सालों से जीते आई है और आज भी जीतेगी एंड वैसे भी उस ऑप्शन की दिल अभी तक फाइनल नहीं हुई है सो बी भी स्मार्ट कौन जीतेगा कौन हारेगा वो तो रिजल्ट के बाद ही पता चलेगा ओके सो पार्ट टू यहीं पर एंड होती है पार्ट बाय